आज मुझे गोटे एमती मेडिसिन विषय कहि जोटा कि तुम इम्यूनिटी पावर बढ़ेबार हेल्प कर जमीती कि किसी गोटे एक्जस्टिंग डिजीज है कि इन जेनेल कौन डिजीज है मोस्टली इनफेक्शस डिजीज है बारंबार थंडा सर्दी कि कफ लगिक रहा कि गोटे वर्षार एक्सपोज है बारंबार ये सब जिन देखादवा आगुरी से जिन सब मुझे सही पारुली कि सही पारुनी मो द्वारा हो पारुला कि पारुनी जमीती कि आगर मु बहुत पानी गाधोली ठंडा पानी गाधोली किसी असुविधा नाला एबे सेटा मो देहरे जाऊनी एबे मते गरम पानी गाधेवा पड़ुछि तो ये सब डिजीज जो इम्यूनिटी लो हो जाए गोटे किसी गोटे जनरल डिजीज कि हो गया आक्यूट इन्फेक्शन पर ताप गोटे बेस्ट रेमेडी मुझे कहबी जोटा कि तुम इम्यूनिटी पावर बढ़ाया को हेल्प करा हूँ होमिओपैथी गोटे बेस्ट रेमेडी अच्छी एटा हूँ टिनोस्पोरा क्यू बहुत इफेक्टिव मेडिसिन बहुत रिजल्ट।